अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम आपका सोशल मीडिया में खुश आमदीद कहते हैं नाजरीन। आज हम आपको लेके आए हैं एक गांव में। कभी कभी आना चाहिए और ज़रूर आना चाहिए गांव की साइड पे भी। जब खेत होते हैं और जंगलात होते हैं, दरख्त होते हैं, तो इनका नज़ारा कुछ और ही होता है और ये नज़ारे करने चाहिए। तो आपसे अर्ज़ है कि कभी कभी ज़िंदगी से वक्त निकाल कर महीने 2 महीने में खेतों का रुख किया करें और खेतों की तरफ आया करें। और इनमें से आपको वो ताज़गी मिलेगी जो कि किसी मॉल वगैरह में नहीं मिलेगी। लोग जाते हैं घूमने फिरने के लिए मॉल्स की तरफ, बड़े बड़े मॉल्स, और लेकिन वहाँ पर आपको वो खुशी नहीं हासिल होगी जो कि किसी गांव में जाने से होगी। आइए आपको आज गांव की तरफ लेके चलते हैं।